हैप्पी होली भाभी जी। अरे नहीं, हैप्पी होली तो सब ठीक है, लेकिन मुझे कलर मतलब क्यों होली के दिन कलर क्यों नहीं लगाना? तुम्हें नहीं पता मेरे साथ बहुत खतरनाक है। अगर मैंने इधर वो आ गई ना तो मैं भक्त नजर आओगे। अभी तो देखा कौन सी आफत है। हाँ करो अपनी सास पे फोन। तुम्हारी मैया की सासू मैया एक एक उधेड़ के रख दूंगी अगर मेरी बहू तो कहने कहती, समझे तुम? भग जाओ यहाँ थे, वरना अगर मैं आ गई ना सोटा तो उधेड़ के रख। आपको किधर वैसे सुबह से दिखी नहीं? मैं तो ऊंची पहाड़ी पे आई हूँ, मैं तो वहाँ प्रदूषण बहुत हो रहा है ना, इसलिए हवा लेने आई हूँ। ठीक है चलो रखते फोन। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। अभी तूने गाड़ी में उंगली छोड़ा मैं खाया वो तो गाय मांग रहा नहीं। बहू कैसे बचा रही